ये बूढ़ी हमसे खाली काम कराती है। इसको मैं आज रुक सबक सिखाता हूँ। अरे ये पार्टी करने जाना है। अच्छा रुक, मैं कुछ नौटंकी करता हूँ। इसको भागने के लिए कुछ करना पड़ेगा। रुक चंपा, उधर क्या है? जाओ देखो ना। मैं जा रहा हूँ। पलटी मार लो। अरे यहाँ तो कोई नहीं है, वो तो हमको उल्लू बनाए। रुक साले को बताते हैं। अच्छा नौटंकी किया। रुक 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 रुक। कहाँ जाओगे कुत्ते? आज तो तुमको छोड़ेंगे नहीं। रुक ना, मेरा दिमाग देख, तुमको फंसाने के लिए जाल में फंसा देंगे तुमको। रुक साले। अब तो कहाँ जाएगा बिड़ू?